بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله الملك الحق المبين حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير لا إله إلا الله الملك الحق المبين حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير لا إله إلا الله الملك الحق المبين حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم صل على محمد وآل محمد بآواز بلند صلوات میک دی آواز کھولو تھوڑی دیر مجلس ذات دی مقبولیت واسطے ساری سیوان بلند آواز نال صلوات پڑھو اللہم بانی نے مجالس دے تکمیل مقاصد تے اس اترس واسطے ساری سیوان اچھی آواز نال صلوات پڑھو اللہم اپنے اپنے مرحومین دے درجات دی بلندی اور خصوصاً بانی مجلس دے جتنے مرحومین ہیں اور خصوص بالخصوص اس شہر دے جتنے محمد دنیا تو ٹر گئے انہاں دے درجات دی بلندی واسطے سارے سیوان بلند آواز نال صلوات پڑھو اللہم مجمع ڈھیر سارا تے میں چار دفعہ صلوات آکھی ہے کہ ادھے بندے صلوات پڑھی تے ادھے بندے صلوات نہیں پڑھی یاد رکھو جڑا بندہ نماز نہ پڑھے ان بندے بے نمازی آتے جڑا بندہ روزہ نہ رکھے ان بندے بے روز سڑے دے جڑا بندہ ہدایت علی انگلہ نہ کرے ان بندے بے ہدایت آ دے کتاب دنا ہے القطرہ سید احمد مستمد لکھے کتاب ہے چھواں معصومہ دا جڑا بندہ ساڈی ذات تے اچھی آواز نال صلوات پڑھدا ہے وہ بندہ سب کچھ ہو سکتا ہے وہ بندہ کدی منافق نہیں ہو سکتا واجب سمجھ کے بلند صلوات پڑھو لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الامام امام كان سبيا وسلوى بسم الله الرحمن الرحيم من زار الحسين فقد زارني وَمَنْ زَرَنِي زَارَ اللَّهُ صَلْوَى وارث زمانہ دوڑا ٹر آیا قبول فرماوے جتنے قدم آئے ہو قدم قدم تے حسین دی ماد سایا تو دی سر تے قیم دے ملاوے حسین دے مات میں جیمن حسین دے عزدار جیمن زبانہ جی نہیں راون وہ بندے سلامت راون جڑے چوڑاں دی ذکر دی زینت بندے وارث زمانہ دی پاک تیم لیندہ صدقہ میرے بھائیاں دا فرش ماتم وچھایا خرچ اخراجات لنگر نیاز تھوڑا دور دراز تو ٹورایا تھوڑا سا سا بارویں دے حضور پہنچے تا عبادت تصور ہوئے کریم اللہ اپنی کریمی دا واسطہ اپنی رحیمی دا واسطہ اپنی الوہیت ربوبیت دا واسطہ کریم اللہ ڈھیر اوکھا جا دورے ساڈے وارث حقیقی دا جل ظہور فرما کریم اللہ اس قابل بنا جو سا سردار دی زیارت تو مشرف ہو سکے میرے مولا سن جو سردار دے سامنے پیش تھیوں ساڈا سر شرم تو نہ جھکے بلکہ ادب کر جھکے جتنے قدم آئے ہو قدم قدم تے حسین دی ماد سایا تو لے سر تے قیم دے امراوے کریم اللہ واسطہ حسین بادشاہ دی آخری نماز دا
वास्ता हुज्जत दी पाक ना लैंदा इस शहरी चूं इस वेड़े चूं बानियां दे घरे चूं तुसां सारा सियां सुनियां दे घरे चूं जिक्र हुसैन दा लंगर मजलूम दा इमामे जमाना दे जहूर तक जारी हो सारी रहे। सारे बंदे को वाजिब समझ के सलवात पढ़ो तो मैं उठिए शबीर शुरू करा। जिनके दराज उन्हें वारिस जमाना राजी हुए हुसैन दी माइस्ता ने उन्हें वाजिब समझ दिया चुके जाकर जिन्हें वो इस मजलिस दी में समझो हर जाकर बानी अल्लाह इमाम जमाना जिनके दराज करना साढ़े भाइयों दे मौल होर इस तरह ने होर बख्त ने पाक पैगंबर की पाक हदीस में तुहाडे गोश गुजार की थी जिंदा कलमा पढ़ के तू तो मैं मुसलमान सदमें हुसैन दे नाने दा फरमाने मन जार अल हुसैना जेड़ा भी बंदा हुसैन दा जवार है मन जार अल हुसैना जेड़ा बंदा जाहिर है हुसैन है। त्री दफा जुमला वत पता चुके जरा अशूरा है पाकिस्तान जो कोई बंदा जरा है वह करबला नहीं जा सकिया वो दिल तड़प है और इसे वास्ते जुमला शुरू किया झोली चाके दुआ मंगना शाला जल्दी जल्दी हरम पाक खुलन ते शाला हुसैन दे मातमी हुसैन दे अज़ादार करबला जाके हुसैन नू पुरसा देवन। इस वास्ते मैं जुमला शुरू किया ताकि इत्थे तड़प पैदा होवे मन जार अल हुसैना त्री दफा जुमला पैदा मन जार अल हुसैना जेड़े बंदे हुसैन की जवारी की फकद जारा नी वही में समझे जो उस समय मुहम्मद की जवारी की थी है। जिंदगी अपने दाद ने ताइद चाहिए ताइद चाहिए याली मन जार अल हुसैना हदीस का जरा अगला हिस्सा है वह सोचने वाला है इतने बह के वक्त मिले तो इतने सोच लवने ना मिले तो घर जदा जावे कला बिस्तर तवे तो वह सोचे जो अगला हिस्सा केडा वजनी है हुसैन दे नाने केडा वड्डा इनाम दिता जवान नू मन जार अल हुसैना जिहड़ा बंदा हुसैन दा जवारे फकद जारा नी वही में समझे मैं मुहम्मद दा जवारे व मन जारा नी जार अल्लाह ते जिहड़ा मैं मुहम्मद दा जवारे इवें समझे जो अल्लाह दा जवारे। जिंदगी दराज़म ने जिंदगी बचपन क्यों आखे रसूल कदन आखे बचपन है हुसैन दा मस्जिद नबवी दा मिंबर है रसूल बैठन मस्जिद नबवी दे मिंबर ते ते जानू ते हुसैन हुण रसूल दी हालत कड़ी बके मेले हुसैन नूं इत्थों चुम दे कै मेले हुसैन नूं इत्थों चुम दे कै मेले हुसैन दा मत्था चुम दे कै मेले हुसैन दे लब चुम दे। मुल्क पाकिस्तान में लफ्ज जिथे आखे बंदे बड़ी दुआ की थी दाद नहीं हथ पत किया था मैं दुआ चाहिए जितनी दुआ फरमाइशो मेरे वास्ते काफ़ी है उही मेरे वास्ते खजाना है उही मेरे वास्ते सरमाया है कै मेले मत्था चुम दे कै मेले रुखसार चुम दे कै मेले लब चुम दे। जदा सहाबा दे सारे मजमे ने अल्लाह दी रजा नो हुसैन च महब दिठा है इंशाला जीओ पै इंशाला जीओ पै इंशाला जीओ पै जिंदगी जदा जदा सहाबा दे मजमे जिंदगी सहाबा दे सारे मजमे ने चूंकि मुहम्मद है अल्लाह दी रजा दना रसूल सज्जे टुरे अल्लाह दी रजा सज्जे टुरदी रसूल खब्बे टुरे अल्लाह की रजा खब्बे टुटदी रसूल मिंबर तो वे अल्लाह की रजा मिंबर ते होंदी है रसूल गली चो वे अल्लाह की रजा गली च होंदी है मत मिंबर ते आखण दा हक रखदा ना अगर मुहम्मद कहनू मोढ़िया ते चाहे ते अल्लाह की रजा ही कहनू महफल च उठाया ते अल्लाह की रजा आई है। जिंदगी अपने जिंदगी अपने जिंदगी अपने सहाबा दे मजमे अल्लाह की रजा नू हुसैन च मैं उठ एक बंदा उठा वो कह यार रसूल अल्लाह ये हुसैन नाल इतना प्यार करदे पियो इस दी वजह ये जो हुसैन तुहाडी धी दा पुत्र है मजला तुसा सुने जिहड़े बंदे मेरे सामने बैठे हो मजला तुसा सुनी इस वास्ते प्यार करदे जो हुसैन तुहाडी धी दा पुत्र है। फरमाया नहीं ये अमीर अल मोमिनीन अली इब्ने अबी तालिब दा बेटा है चूंकि अली बादशाह नाल तुहानूं वड्डा प्यार है इस वजह तो हुसैन नाल प्यार है। फरमाया नहीं मासूम दा फरमान है जो मोमन ते नेक गुमान रखना चाहिए और वल्लभ हुसैन मिंबर तक खलोता बावजूद खलोता जितने शिया सुन्नी मेरे सामने बैठे जेड़े बंदे दे कान ते मेरी आवाज़ आसी हर बंदे दा ज़मीर आखसी बस सब तो नोतक नु दुआ करनी चाहिए तेरी जबान हले ते तेरी मेहरबानी है भाई जरा उस आख्या भाई साईं ना बतूल की वजह तू तो ना अली की वजह तू बत हुसैन नाल इतना प्यार करते पे हो इसकी वजह क्या है इतों पुत्र का मत्था चुमके सवाली आले पास वे के अल्लाह का नबी मुस्कुरा के दें जे सच पुछदा है तो मैं मुहम्मद की बका दा ना हुसैन है।
ਮੈਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਆਮਨੇ, ਮੈਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਆਮਨੇ, ਮੈਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਆਮਨੇ, ਇਸ ਤਾਂ ਆਮਨੇ, ਇਸ ਮੈਂ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਮਕਾਂ ਦਾ ਨਾਂ ਹੁਸੈਨ, ਫਿਰ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਮਕਾਮ ਦਾ ਨਹੀਂ ਪਤਾ, ਰਸੂਲ ਸਾਹਬੀ ਨੂੰ ਪਿਆ ਦੇਣ, ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਮਕਾਮ ਦਾ ਨਹੀਂ ਪਤਾ, ਤੈਨੂੰ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਮਰਤਬੇ ਦਾ ਨਹੀਂ ਪਤਾ, ਤੈਨੂੰ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦਾ ਨਹੀਂ ਪਤਾ, ਉਸ ਕਿਆ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਮਕਾਮ, ਕਿਆ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਮਕਾਮ, ਫਿਰ ਮੈਂ ਯਾਦ ਰੱਖ ਜਿਹਨੂੰ ਝੋਲੀ 'ਚ ਪਾ ਕੇ ਮੈਂ ਇਤਨਾ ਪਿਆਰ ਪਿਆ ਕਰਦਾ, ਇੱਕ ਵਕਤ ਅਸੀਂ ਇਹ ਹੁਸੈਨ ਉਹਨੂੰ ਬਚਾਉਂਦੇ ਹੋਇਆਂ, ਮੈਨੂੰ ਬਚਾਉਂਦੇ ਹੋਇਆਂ, ਬਾਬੇ ਦੀ ਵਿਲਾ ਦੀ ਹਿਫਾਜ਼ਤ ਕਰਦੇ ਹੋਇਆਂ, ਇਹ ਹੁਸੈਨ ਕਰਬਲਾ ਵਿੱਚ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਵੇ ਸੀ, ਮੇਰਾ ਹੁਸੈਨ ਕਰਬਲਾ 'ਚ ਦਫਨ ਹੋਵੇ ਸੀ, ਅਤੇ ਮਿੰਬਰ ਮਦੀਨਾ 'ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਉਸ ਜ਼ਬਾਨ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਵਹੀ ਦੇ ਬਗੈਰ ਹਲਦੀ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਮੁਹੰਮਦ ਤਨ ਵਾਦ ਨਾਲ ਪਿਆਦਾ, ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਘਰੋਂ ਟੁਰ ਕੇ ਕਰਬਲਾ ਜਾ ਕੇ ਮੇਰੇ ਹੁਸੈਨ ਨੂੰ ਸਲਾਮ ਕਰ ਸੀ, ਅੱਲਾ ਉਸ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਇੱਕ ਮਕਬੂਲਾ ਹਜ ਦਾ ਸਵਾਬ ਦੇ ਸੀ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਆਪਣੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮੱਲਾ ਬਾ ਹੁਸੈਨ ਰਾਜ਼ੀ ਆ, ਹੁਸੈਨ ਰਾਜ਼ੀ ਨੇ, ਚੂੰਕਿ ਪੈਗਾਮ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ ਇਤਨੀ ਤਵੱਜੋ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਕਾਫੀ ਹੈ, ਕੁਝ ਬੰਦੇ ਨਹੀਂ ਬੋਲੇ ਬੈ ਮਕਬੂਲਾ ਹਜ ਕਿਆ ਹੈ, ਯਾਦ ਰੱਖੋ ਮਕਬੂਲਾ ਹਜ ਉਹ ਹਜ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਯਾਰ ਰਸੂਲ ਦੇ ਇਕੱਠੇ ਕਰੇ, ਜਾਂ ਕਿ ਮਾਸੂਮ ਇਮਾਮ ਦੇ ਇਕੱਠੇ ਕਰੇ, ਉਹ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਮਕਬੂਲਾ ਹਜ, ਉਸ ਅਸੀਂ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਜ਼ਵਾਰੀ ਅਤੇ ਮਕਬੂਲਾ ਹਜ ਦੇ ਬਰਾਬਰ, ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਜ਼ਵਾਰੀ ਅਤੇ ਮਕਬੂਲਾ ਹਜ ਦੇ ਬਰਾਬਰ, ਸਵਾਲ ਹੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋਇਆ, ਰਸੂਲ ਮੁਸਕਰਾ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇੱਕ ਨਹੀਂ ਸੱਤ ਹਜ ਦੇ ਬਰਾਬਰ, ਇੱਕ ਨਹੀਂ ਸੱਤ ਹਜ ਦੇ ਬਰਾਬਰ, ਜਦੋਂ ਰਸੂਲ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਇੱਕ ਤਾਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਆ, ਜਦੋਂ ਰਸੂਲ ਆ ਕੇ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਜ਼ਵਾਰੀ ਸੱਤ ਹਜ ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਹੈ, ਭਜਨ ਚਿਹਰੇ 'ਤੇ ਪਸੀਨਾ ਆ ਗਿਆ, ਹੈ ਮੌਲਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਇੱਕ ਤਾਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨ, ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਅਦੋ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਜ਼ਵਾਰੀ ਸੱਤ ਹਜ ਦੇ ਬਰਾਬਰ, ਬਤੂਲ ਦਾ ਬਾਬਾ ਮੁਸਕਰਾ ਕੇ ਜੇ ਸੱਚ ਪੁੱਛਣਾ ਸੱਤ ਨਹੀਂ ਸੱਤਰ ਹਜ ਦੇ ਬਰਾਬਰ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਆ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਆਪਣੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਸੱਤ ਨਹੀਂ ਸੱਤਰ ਹਜ ਦੇ ਬਰਾਬਰ, ਆਏ ਨਹੀਂ ਉਹ ਬੰਦਾ ਜਿਹਦੇ ਇੱਥੇ ਹੁਸੈਨ ਜ਼ਬਾਨ ਰੱਖਦਾ ਅਤੇ ਬੰਦਾ ਨਾ ਬੋਲਿਆ, ਜ਼ਾਕਰੀ ਤਨਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਕਰਬਲਾ 'ਚੋਂ ਲੱਗੀ ਮੋਹਰ ਤਨਾਜ਼ੇ, ਭਜਨ ਵਜੂਦ ਸਵਾਲੀ ਦਾ ਕੰਬਣ ਲੱਗ ਪਿਆ ਚਿਹਰੇ 'ਤੇ ਪਸੀਨਾ, ਯਾਰ ਰਸੂਲਾ ਮੈਂ ਇੱਕ ਤਾਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਆਖਿਆ ਸੱਤ ਦੇ ਬਰਾਬਰ, ਮੈਂ ਸੱਤ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਆਖਿਆ ਸੱਤਰ ਦੇ ਬਰਾਬਰ, ਰਸੂਲ ਆਖਿਆ ਮੇਰੇ ਨੇੜੇ ਆ, ਉਹ ਬੰਦਾ ਕਰੀਬ ਗਿਆ, ਰਸੂਲ ਸੱਜਾ ਹੱਥ ਮੋਢੇ 'ਤੇ ਰੱਖਿਆ, ਮੁਸਕਰਾ ਕੇ ਬੰਦਾ ਖੁਦਾ ਜੇ ਸੱਚ ਪੁੱਛਦਾ ਹੈ ਜੱਡਾ ਕੋਈ ਆਜ਼ਾਦਾਰ ਜੱਡਾ ਕੋਈ ਹੁਸੈਨੀ ਜੱਡਾ ਕੋਈ ਮਾਤਮੀ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਜ਼ਵਾਰੀ ਦਾ ਇਰਾਦਾ ਕਰਕੇ ਘਰ ਤੂੰ ਕਦਮ ਬਹਿ ਰੱਖੀ, ਮਤਲਬ ਸਰਹਾਲੇ 'ਚ ਤੁਰ ਕੇ ਉਹ ਬੰਦਾ ਪੈਦਲ ਕਰਬਲਾ ਵੈਂਦਾ ਹੈ, ਬਤੂਲ ਦਾ ਬਾਬਾ ਦੇ ਜਿਤਨੇ ਕਦਮ ਜ਼ਮੀਨ 'ਤੇ ਲੱਗਣ ਅਤੇ ਜਿਤਨੇ ਕਦਮ ਚੈਸੀ ਕਦਮ ਜ਼ਮੀਨ 'ਤੇ ਰੱਖੇ ਅਤੇ ਹਜ ਦਾ ਸਵਾਬ ਹੈ, ਕਦਮ ਚਾਵੇ ਅਤੇ ਉਮਰੇ ਦਾ ਸਵਾਬ ਹੈ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਉਹਨੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਉਹਨੇ ਕਦਮ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਕਦਮ ਜ਼ਮੀਨ 'ਤੇ ਰੱਖੇ ਅਤੇ ਹਜ ਦਾ ਸਵਾਬ, ਕਦਮ ਚਾਵੇ ਅਤੇ ਉਮਰੇ ਦਾ ਸਵਾਬ ਹੈ, ਔਰ ਯਾਦ ਰੱਖੋ ਜਿਤਨੇ ਸ਼ਹੀਦ ਉਮਤੀ ਬੈਠੇ ਹੋ ਸ਼ੀਆ ਸੁਣੀ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਹਜ ਤੋਂ ਵੱਧ ਗਈ ਹੈ ਜ਼ਵਾਰੀ ਹੁਸੈਨ ਦੀ, ਬੰਦੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋ ਗਏ, ਮੈਂ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਕਬਰ ਤੱਕ ਲੋਕ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਕਸਮ ਚੱਕ ਪੈਂਦਾ, ਹਜ ਤੋਂ ਵੱਧ ਗਈ ਜ਼ਵਾਰੀ, ਹਜ ਦੇ ਬਾਰੇ ਅੱਲਾਹ ਕੁਰਾਨ ਚਾਹਦਾ ਪਿਆ, ਵਲਿਲਾਹ ਅੱਲਾ ਨਾਸੇ ਹਿਜੁਲ ਬੈਤੇ ਮਨਿਸਤਤਾ ਇਲੈਹ ਸਬੀਲਾ, ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਬੰਦਿਆਂ 'ਤੇ ਵਾਜਬ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਸਹਿਬ ਇਸਤਤਾ 'ਤੇ ਉਹ ਜਾ ਕੇ ਬੈਤੁੱਲਾ ਦਾ ਹਜ ਕਰੇ, ਜਿਹੜਾ ਸਹਿਬ ਇਸਤਤਾ 'ਤੇ ਉਹ ਜਾ ਕੇ, ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਹਰ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਹਜ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਸੱਦਿਆ, ਸਿਰਫ ਉਸ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਸੱਦਿਆ ਜਿਹੜਾ ਸਹਿਬ ਇਸਤਤਾ 'ਤੇ, ਇਸਤਤਾਤ ਵਾਲਾ ਬੰਦਾ ਜਾ ਕੇ ਹਜ ਕਰੇ, ਹੁਣ ਇਸਤਤਾਤ ਕੀ ਹੈ, ਮਾਸੂਮ ਜੋ ਕੁਝ ਕਿਤਾਬਾਂ 'ਚ ਮਿਲਿਆ ਉਸ ਵੇਲੇ ਇਸ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਗੱਲਾਂ ਹੋਣ ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਤੱਕ ਨਾ ਪਹੁੰਚਣ, ਜੋ ਕੁਝ ਮਾਸੂਮ ਦੀ ਜ਼ਬਾਨੀ ਮੈਂ ਕਿਤਾਬ 'ਚ ਪੜ੍ਹਿਆ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਉਂਦਾ ਪਿਆ, ਮਾਸੂਮਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਹਜ 'ਤੇ ਜਾਵੇ ਉਸ ਬੰਦੇ ਕੋਲ ਆਮਣ ਮੰਨਣ ਦਾ ਖਰਚਾ ਹੋਵੇ, ਮਤਲਬ 40 ਦੇ ਹਜ ਤਰਾਂਦਾ ਹੈ ਅਤੇ 40 ਦੇ ਘਰ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਖਰਚਾ ਦੇ ਕੇ ਜਾਵੇ, ਮਾਸੂਮਾਂ ਦੇ ਧੀ ਜਵਾਨ ਹੈ, ਇਹ ਗੱਲ ਬੋਲਣ ਵਾਲੀ ਤਾਂ ਸਮਝ ਲਏ, ਧੀ ਜਵਾਨ ਹੈ ਪਹਿਲੇ ਸ਼ਾਦੀ ਕਰੇ ਵੱਧ ਹਜ 'ਤੇ ਜਾਵੇ, ਪੁੱਤਰ ਜਵਾਨ ਹੈ ਪਹਿਲੇ ਸ਼ਾਦੀ ਕਰੇ ਵੱਧ ਹਜ 'ਤੇ ਜਾਵੇ, ਮਕਰੂਜ਼ ਹੈ ਕਹਿੰਦਾ ਕਰਜ਼ਾ ਨਾ ਪਹਿਲੇ ਕਰਜ਼ਾ ਦੇਵੇ ਵੱਧ ਹਜ 'ਤੇ ਜਾਵੇ, ਕਰਜ਼ਾ ਲੈ ਕੇ ਉਧਾਰੇ ਪੈਸੇ ਲੈ ਕੇ ਮਾਸੂਮਾਂ ਦਿਨ ਹਜ 'ਤੇ ਨਾ ਜਾਵੇ, ਉਧਾਰੇ ਪੈਸੇ ਲੈ ਕੇ ਕਰਜ਼ਾ ਲੈ ਕੇ ਹਜ ਨਾ ਕਰੇ, ਇਸਤਤਾਤ ਰੱਖਦਾ ਤਾਂ ਕਿਆ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਜ਼ਵਾਰੀ,
क्या है फलसफे जवारी। मिंबर ते बह के छेवा मासूम फलसफे जवारी बयान कर दो यहाँ। छेवा मासूम पैदा पैसे नो ते पिन के हुसैन दी जवारी कर। शाबाश शाबाश सलाम है भाई तुहाड़ी तवज्जो नूं सलाम है, तुहाड़ी तवज्जो नूं सलाम है। पैसे नहीं ते पिन के पिन्न आए बे मासूम ने पिन के हुसैन दी सवारी कर। छेवा मासूम ने नमक ना रोटी खा गुजारा कर ले। करबला मेरे दादे नूं सलाम कर। हाय करबला करबला हुसैन दा सलाम कर। एक बंदा तने में मासूमा क्या अगर तेरे को पैसे नहीं ना पैसे नहीं ते उधार ले ले कर्जा ले ले कर्जा लेके हज ना कर। हाय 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 कर्जा लेके छेवा मासूम दा कर्जा लेके हज ना कर। कर्जा लेके हुसैन दी जवारी कर। कर्जा लेके हुसैन दी जवारी कर। मैं तो समझो बंदा है ही गूंगा जी जबान ते बंदा इस जुमले ते न बोलिया। एक सवाल ही उठे उसका मौला मैं तो पहली गरीब हाँ अगर मैं कर्जा ले लिया तो मेरा कर्जा अदा कौन कर सी। बतूल दा पुत्र मुस्कुरा के तो परेशान ना हो कर्जा तू ले अदा मैं सादा करे सा। कर्जा तू ले ले अदा मैं साद कर सा। अगली गल अगली गल अगली गल एक बंदा उठ सके मौला मैं इस वजह तू नहीं बहदा जेडे पास मैं मजने ना रस्ते की बहुत बड़ा समंदर है मौला डरदा मत कश्ती त्रुट जावे तो जिंदगी मुक जावे तो करबला ना डिठी। उस बंदे दा मकाम की है जेड़ा बंदा घरों टुटदा है तो रस्ते च मर पैंदा है करबला नहीं अपड़दा। तू सुने उस बंद इतो जवारी तो गए कुछ बंद तफ्तान मर पेंदे इंजे करें ना कोई बंद बार्डर क्रॉस करके ईरान की सरहद मर पेंदे कुछ बंद इराक की सरहद जा के करबला नहीं पड़ते तो मर पेंदे। उस बंदे का मकाम की इज्जत कितनी मासूम की नजर उस बंदे की भी आउट बंदा उठो सके मौला मैं इस वजह तू नहीं बहदा मत जिंदगी मुक जाए तो करबला ना डिठी तो जिंदगी मुक गई। मौला मौत तो डरदा मौला समंदर के सफर तो डरदा साहब इकताबी कह सादक मिंबर तो लथे सज्जा तमोडे तराके मुस्कुरा के फिर मैं सच्ची माँ का पुत्र होके मैं तेरे नाल वादा पकड़दा तू मर से समंदर च उठी से जन्नत च। तू तू मर से समंदर च उठी से जन्नत। और कितना प्यारा है हुसैन नू अपना सवा केडा प्यारा है। तू तो सुने उस बे एजरा कोटे तो तफ्तान वाला पद बड़ा औखा पद बंदा मौत दे मुँह चु वेंदा ये तू जो एडा औखा पद करके हुसैन नू सलाम करो वेंदा। अकबर दे बाबे नू तू कितना प्यारा कितना प्यारा कितना प्यारा है हुसैन नू अपना सवा। जेरे चिट्ठी नाल बुजुर्ग बैठे अज तो 25 साल पहले जिन्हें सवारी की थी अज जानो जेरे खुदा में उन्हां दे हाथ च फुल होंदे वो कोई सवार ज्यादा देर रोजे वाली जाली छत पर खलोवे ना तो रस्ता तंग हों पे वे इतने सिर तो फुल ले सन या इतने मोडे तो फुल ला के अक्सर आगा हरकत रस्ता छोड़ ताकि पिछला सवार आके हुसैन दा सलाम करे। अज तो 25 साल पहले उन्होंने हाथ च सोटी होंगी शायद इस वाके के बाद ये जी सोटी जी रुक गई है। चेलम दनी वी सफर दनी और झोली चाह के सारे बंदे दुआ मंगो इंशाल्लाह चेलम तो सवारी खुले हुसैन दे जवार चेलम तो जामण इमाम हुसैन बादशाह की जुती सदका तुम सारे शाला जवारी करो उस वक्त तक के मोमन नु मौत ना वे जब तक करबला ना वेखे। वी सफर द नहीं चेलम द नहीं हुसैन दे जरी ते जवारां दा रश एक जवार है जरा रोजे वाली जाली च हथ पाके ते रो रो के हिक्का वैन करदा अकबर दा बाबा तेरे पुत्र नु लगी हुई मर्छी दा वड्डा अरमान है इंशाला तुहाडी है करबला जावे तुहाडे मातम दी सदा करबला जावे जहरा दियां धीआं तुहाडे तराजू क्या बात है यार। इस तो हमने बड़ी खलूस वाली फोड़ी है गरीब दी बहन राजी हमने तेरे अकबर नूं लगी मर्छी दा वड्डा अरमान है। साहिब इकताब लिखे रस्ता तंग हो गया पिछले सवार रुक गए उस बंदे दी वजह तू। साहिब खसैस हुसैनी दा जुमला चलो मैं किताब दा नाम दसना खसैस हुसैनी वाले जुमला लिखा है हुण खुदाम दा हथ उठिया उस सोटी मारी जिड़ी उस जवार दी कंड ते लड़ी। अठ घंटे दी ड्यूटी करके खुदा माके अपने बिस्तर ते रातिया सुता है हुसैन नु जवार कितना प्यारा है। अठ घंटे दी ड्यूटी करके
जना खुदाम सुता है ना अध रात के बाद जख्मी हुसैन आके मोड़ा हिलाए ते अकबर ना बाबा रोह के दे हया नहीं भी आया ते मैं हुसैन नू सोटी मारी है। वाह भाई वाह वाह भाई वाह भला उन्हें गरीब दिया बहन राजी है उन्हें। बिस्मिल्लाह करा तड़प के उठा मौला मेरी क्या जुर्रत मेरी क्या औकात डिट्टा सिर तो लेके पैर तक अकबर दबा मजख्मी बनफ से नफीस हुसैन है फिर मैं आ ना मेरी कंड तू चोला चा जंदा कीदा जो अल्लाह हाथ हुसैन दे मातम वास्ते बण आइते हाथ मारिए ते सवाब हुंदा सर चवे ते मैं मातम दा लफ्ज आखन लगा कुरान दे इज्जत दी कसम है मौला ने मेरी कंड तू चोला चा खुदा मद मैं कंड तू चोला चा ना ते हुसैन दी कंड ते ओ सोटी दा निशान अजन मौजूद आ अकबर दा बाबा रो कहदा तैनु पता नहीं है मैनू कितने प्यारे तू मरेंदा रहा है मैं बचेंदा रहा भला उबने मैं मातम कबूल उबने गरीब दिया बहन राजी उबने मैं बिस्मिल्ला करा मैं बिस्मिल्ला करा मैं बिस्मिल्ला चलो थोड़ी मोहब्बत वे के खिलाफ जोर चाखा कितना प्यारा है अज जवारी सौखी है अजकल जवारी सौखी है आराम दे बसा ते तू सारे हाले चु बंदे करबला पवेंदे पुत्र जिमने थोड़िया धियां ते बहन दे पर आजादार है ना मातमी है ना आधे पैन पे जबान का दुख बर्दाश्त नहीं करते अकबर का दुख हुसैन किवें बर्दाश्त किया है। पुत्र जीव ने इस तौम ने बख्तुम ने सौखी जवारी हवाई जहाज के बंदे करबला वेंदे पैन कोई वक्त ही बंदे पुत्र दे के हुसैन की जवारी कर दे दो अजादार जमन एक सिर दे दुआ हुसैन का सलाम कर वत जिदा जवारी ते मातम नहीं रुके उन्हें खेंज नहीं रुक दे जिड़ा जवार वैशी वो अपने वजूद का एक अजा देवे ते वत जाके हुसैन दा सलाम करे एक मातमी आ गया उसका क्या मेरा सज्जा बाजू जुदा करो ना तो मैं हुसैन नूं आखा मौला तेरे अकबर दा वड्डा अरमान है सलाम है मातमी दे इज्जत नूं सलाम है मातमी दे इज्जत नूं सलाम है आया ए बाजू जुदा हो गया रत वांदी पी आके हुसैन दा सलाम कीता वत वापस आए अद आ मेरा खब्बा बाजू जुदा करो तो जाके हुण हुसैन नूं आखा मौला तेरे अब्बास दियां कपियां होईयां बाईं दा वड्डा अरमान है शाला शाला मरन तो पहले करबला वेखो गरीब दियां बहणां राजी होवने दो सलाम करके वापस आए आधा मेरा सज्जा पैर जुदा करो जाके हुसैन नूं आखा मौला तेरे कासम दा वड्डा अरमान है कि मैं मन्ना उस बंदे नूं शिया मेरा 15 मुहर्रम मजलिस से चाहे तुदी हाय ना निकले त्रै आजाद है कि वत वापस आए आधा मेरा खब्बा पैर जुदा कर लवो तो मेरा सिर हुसैन दी जरी ते जाके जुदा करे मैं जाके अकबर दे बाबे नूं हुण वैन करके कहे मौला करबला तेरी ज़ैनब दी लथी होई चादर दा वड्डा अरमान भला होवे भला होवे भला होवे सैन राजी अपने अकबर दे पालन वाली मात ने कितना प्यारा है हुसैन नूं जवार सवार दी अज़मत ते पढ़ना कितना प्यारा है हुसैन नूं जवार चार आजाद दे के रात वांदी पई है इवें करवटा बदल दो करवटा बदल दो या हुसैन दे जरिए आले पासे सफर शुरू किया हुसैन दे जरिए सत कदम दा सफर होए ना ते कबर च तड़ पाए अकबर दा बाबा हुसैन खुदाम नूं आखे जल्दी कर इस जवार नूं रोक ए जुमला है करन वाला जल्दी कर इस जवार नूं रोक खुदाम हथ पत कहदा मौला दी मुहब्बत वेखना उहदा इश्क वेख चार आजाद दे के ते वत तेरे सलाम ते आंदा पए अकबर दा बाबा रो कहदा तैनूं पता नहीं कि मैनूं कितना प्यारा है अगर दो कदम दा पद इस होर कीता ना ते मैं हुसैन नूं कबर च उठ के इहदा इस्तकबाल करना पए मातम कबूल उहने मातम कबूल उहने गरीब दी बहन राजी उहने अकबर दे पालन वाली माजता ने उहने रोंदी अखां नाल हुसैन दी कबर ते दुआ मंगदा मेरे मौला हर मोमन नूं करबला विखा उस वक्त तक मोमन नूं मौत ना आवे जब तक करबला ना वेखे और छिवें मासूम दा फरमान है जिहड़ा कुब्बा नूर जिहदे तले इमाम हुसैन बादशाह दी जरिए अकदस है उस कुब्बा नूर दे तले हर दुआ कबूल होंदी हर दुआ मुस्तजाब होंदी तजर्बा कर लवे जिहड़ी शै मंग से हुसैन वो अता कर सी हथ भर के मिन्नत पे करदा जदा करबला टुर जावे ए रोजे वाली जाली छत पाके जिथा रिस्क मंगे औलाद मंगे बख्त मंगे कायनात दी हर शै मंग लवे हुसैन का निका जहा जाकरा छोटा जहा जाकरा मैं मिन्नत पे करना हुसैन की कबर ते एक गल मेरी याद रखें अपने वास्ते सारिया दुआई दे बाद आ एक दुआ जरूर मंगे अकबर दा बाबा
तैन इन्हों दुआ पुत्रां दा वास्ता जेड़े तेरी कब्र च दफने तेन माजहरा दुखे पासे दा वास्ता जिमें करबला विखाइए ना हुण मैनू शाम दियां गलियां विखा या हुसैन आमरा बारवा मौला ने दवैन कबूल कर मातम कबूल होने बे बिस्मिल्ला करा हुण मैनू शाम दियां गलियां विखा सर ले लियो दुआ कबूल वैसी रद नाल प्यादा दुआ तेरी कबूल वैसी और एक होर मिन्नत पकड़ना तू करबला जावे ते तू बेशकल लग जावे तू नजफ जावे ते बेशकल लग जावे तू काजमैन जावे ते बेशकल लग जावे पर मिन्नत पकड़ना जिदा तेनू किस्मत शाम ले जावे ना या तेरी धी तेरे नाल होवे या तेरी बहन तेरे नाल होवे जिदा बाजारे हमीदिया जावे उस बहन नू आके एक वार सिर तो बुरका ला भैन आखसी मेरे मरण की दुआ मंग बदमाशा नगरी च मेरा बुरका क्यों लहे नहीं पेट के आखे आइया बाजार आई जिथे आदि आई बुरका दो मैं जहरा दीधी या हुसैन अमीर जी हाय नहीं पे निकलती मैं अमीर बंदा बिस्मिल्ला करा मैं बिस्मिल्ला करा जिंदगी दराज अमने इस तो अमने वक्त इससे शान नु फतेह करने वास्ते अली दी धी सफर करें दी शाम दे बारू आइए और हथ में दिखला है जरूर करने जुमला मेरा औखा खन लगा मैं जिंदगी हिक्के बना शाम डिठी हिक बना हिक्के बना शाम डिठी और जब मैं पहली दफा शाम में ना बंदे मेरी गल दी गए सुन वो तो बंदे अंदर जज्बात ही हो रहे होंगे बंदा पहली दफा वह ना तो सौड़ियाँ गलियाँ वेद है बस दीवाना तो टकरा मार के हर मोमन दुआ मंगता मेरे मौला इतें मौत दे इतें बह के टुरदी रही है हर मोमन बिस्मिल्ला हर मोमन ने गलियाँ च मौत मंगी है और जरा दरबार दे जरा दाखली दरवाजा है जितों बाजार दरबार बंदा दाखिल होता सामने जरा बाजार है ना उस बाजार का ना है बाजार है हमीदिया बाजार है हमीदिया दिल दुखे तो मैंने माफ़ करना है औखा जो लफ्ज़ है जिदा असा पहली दफा बजन शाम गए साढ़े ना सही साजिद हुसैन तकवी साहब कुछ बंद की मुलाकात उस नाल उन्होंने जिंदगी शाम में गुजर गई चिट्टी दाड़ी है जिदा दर बाजार है हमीदिया गए ना तो सैयद बहुना है ये पग दे पेज खुल के गल एडिया मोटिया मोटिया हंजू अखा चू लुड़ के चिट्टी दाड़ी चाहिया मैं आख्या से ज्यादा मैं हुसैन का निका जहा जाकर पाकिस्तान मैंबर से हुसैन के दुख पड़दा मैं अल्लाह का ना तो दसो पिछलियाँ गलियों चुना नहीं मैं रुने इतने बहुत ढाई मार कर रुने आदने सब जरा बाजार के कदम नापना बाजार के कदम नाप मैं बाजार के कदम नापे ओ हाई मेरे 200 कदम का फासला मैं क्या किबला 200 कदम का फासला 200 कदम का नाम है तो सैयद मुंह तो मातम किया है तो रो कहते सफदर जो सच पुछते ना आ जरा 200 कदम का फासला है ना ये अबूर करते करते जैनब दे 45 घंटे लग गए 256 ढोल वगदा पिया जना इस गले चो लंघीए आदि हाई चादर दियो मैं जहरा दीधी या हुसैन आ मेरा बाल पुत्र जी ने इस तम ने बख्त हमने भाई रिस्क हमने गरीब दिया भैन राजी हमने इस शान फतेह करने वास्ते शाम दे बारू आई अली दी धी एक जालम भजदा होया अच्छा भैणा दे पढ़ दे हमने धिया दे पढ़ दे हमने अंदर वत पढ़ आदे पन कितना टाइम लगा है 200 कदम का फासला अबूर करदे करदे अली दी शरीफ धी दे 45 घंटे लग गए 256 ढोल वगदा पिया जदा ज़ैनब इस गली चो लंघी है या वारिस जमाना जवानी माणी थाई एक बैन करा ते बाजी बोले इत्राम सैयद मेंबर देवा एक जालम भई दो हकम दे कोले मुबारक हो भी असा जंग जित लेंगे असा हुसैन मार छोड़े असा हुसैन दे पुत्र मार छोड़े असा हुसैन दे भेरा मार छोड़े जै बंदे दे घर धी या भैने मैं देखे हुसैन दे नाते ये जालम हस के आदा मैं सुने उदे नाल भैणा भी है वाह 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 तेरी हाय श्याम अली हुसैन कबूल करे हाय कबूल होने ये आदा मैं सुने दे नाल भैणा दा हाँ हाँ उदियां भैणा असां कैद कर लिया उदियां धीआं नू कैद कर लिया तेरे कोलों पुछण आए हैं तेरे कोलों इजाजत मंगण आए हैं मैं किहड़ी गली चों लैके आवीए केडी गरीब हो गई अब्बास दे बाद अली दी धी पुछने किहड़ी गली चों लैके आवीए किहड़े बाजार चों लैके आवीए चिट्टे डी आवण राती आवण ए जालम हसे ते हस के दा वंज उमर इब्ने साद नू आख शिमर नू आख हाकम दा हुक्म है बस जितनी जल्दी हो सके ना बाजार सजाओ
ਐਲਾਨ ਕਰਾਓ ਨਵੇਂ ਕੱਪੜੇ ਬਣਵਾਓ ਨੱਚਣ ਵਾਲੀਆਂ ਔਰਤਾਂ ਮੰਗਾਓ ਢੋਲ ਮੰਗਾਓ ਜਦਾਂ ਰਸ਼ ਵਧੇ ਵੱਤ ਟੁਰਦੀ ਆਵੇ ਅਲੀ ਦੀਦੀ हाय करना आया जो बैठा थे हाय करना बिस्मिल्लाह करा बिस्मिल्लाह करा बिस्मिल्लाह करा पूरे त्रै दिन सिला के आलियो बाजार सजदे रहे त्रै दिन दे बाद मेरी सैन दा पहला कदम बाजार चाहे ते पत्थरां दी बारिश लै पई है भावें शियां ते भावें सुनिए तेनू अजन समझ नहीं आई अल्लाह करे तू बाजार जावे तेरे नाल तेरी भैण होवे तेरे नाल तेरी धी होवे जदां बाजार च रश वधदा है तू भैण नू आदा मेरी कंड पिछू आ अगे ढाडी भीड़ हत लोगों आदा यार रस्ता दे मेरे नाल परदा दारे ना लिया कुरान मेरे सिर ते रख सजाद जेंदे कनू राह मंगदा हाई ओ सजाद नू मरेंदा हाई आदि आई ना मंगदा बाजार जाने ओ मैं शाह हुसैन भला होवे सिर ते मातम सवाबे सिर ते मातम सवाबे जिंदगी होवी अकबर ने पालन वाली मां तुहाडे तराजू 17 कदमां दा फासला मेरी सैण कीता है खसूस जे सैयद बैठे हो 17 कदमां दा फासला मेरी सैण कीता है इतनी पत्थरां दी बारिश लत्थी है जो मावां कने बाल निखड़ गए ओ मिट्टी दबाए करो वनालियो कोई कियामत दा मंदर आई सजा दा मत्था दीवार ते लगा है हालत केड़ी असगर दी मां दी सारी चुरत वांदी पई है हाथ रुथे होए उठी आई है जिथां बाकिर दा बाबा आईया आई तू सजा दा मत्था चुम गया दी अखां खोलिया तेरी भैण सकीना मैनू नहीं लभदी ओ बाजार दी भीड़ विचाले इंज लहे पईए बारिशा अमीर ना बन हाय सवाब बिस्मिल्लाह करा जिंदगी उन्हें इज्जत उन्हें बख्त उन्हें बिस्मिल्लाह अच्छा जिंदगी दराज हो लफ्ज अगला पग रोव आला लफ्ज अगला रोव आले जेड़ा बनना हुण तक नादा मैं मजलिस च महीना भावें सिया ते भावें सुनिया दा मजलिस च महीना मेरी हांज नहीं आंदी सर चा ते मैं डोडेग इस इलाके आलियों जेड़ा अगे चौक आया इतने पत्थरां दी बारिश लत्थी है अली दी धी मिट्टी ते झण पई जब बर्दाश्त कर सकें तो कुरान मेरे सिर ते रख मक्तल दी हर किताब जुमला ए हो जाए जिथा शाम दियां औरतां बलदी होई अग ज़ैनब ते सटी है हाय मर जावा जिंदगी आवने जिंदगी दराज आवने ते झणिए अली दी धी डिठा ते सांग ते हुसैन दियां अखां बंद आएन लफ्ज़ दी कदर करें सांग ते हुसैन दियां अखां बंद आएन शियां सुनियो अली दी धी नू लगे पत्थर भुल गए बाजार दा रश भुल गए हकल मार गया दिए वे अकबर दा बाबा ते अकबर दी लाश चाही मैं वेधी नहीं हां तू कसम कट्ठा कीता मैं वेधी नहीं हां हुसैन तू तेरा जरबा नाल कुट्ठा मैं तेरिया तेरा जरबा गिणदी नहीं हां बीबी आदि अखां खोल हुण भैण पई कुसदी आईया आदि आई अखां खोलिया वो भेण दी मक्तल जरा सवाब समझदा मातम जरा सवाब समझदा बिस्मिल्लाह करा या हुसैन जिंदगी मुक गई गलियां मुक गए बाजार आ खलिए दरबार च मैं दरबार तो ना चाहते अद्धे बंदे रुने अद्धे बंदे सुचेंदे पैन मैं वक्त पे दा आ खलिए दरबार च कुरान दी इज्जत दी कसम मैं रोंदे ताऊ है हियां बहना नु ना ला के बाजार च मातम ताऊ अद्धे कर दी है पूरे 3 घंटे तक एक कुत्ता शराब पींदा रहे ते ज़ैनब चुप हाय मर जावा पूरे 9 घंटे दी जना पेशी मुकी है सज्जे पासों सफीर रूम उठाए आदा जालम जनु मरा के दे जशन मनाए जंदिया बहना नु तै कैद कीता है जंदिया धियां नु तू कैद कीता मैनु अल्लाह दे नाम ते तारफ करा मैनू तारफ करा मुल्क पाकिस्तान इशारा मैं जिथे कीता ना बंदियां दी बेवस थान निकली मेरा इशारा समझना है ए जालम हस के आदा इदा नाम हुसैन भाईजान इदा ना हुसैन केड़ा बंदा जंदी हाय ना निकले आदा इदा ना हुसैन आदा बाबे दा ना आदा बाबे दा ना अली भरे दरबार च सफीर रूम डूया तक्का तेरा के आदा हुण दस इदी मां दा ना
ਜਿਹੜਾ ਅਮੀਰ ਆ ਉਹਦੀ ਹਾਏ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲੀ, ਜਿਹੜਾ ਅਮੀਰ ਆਈ ਉਹਦੀ ਹਾਏ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲੀ ਨਾ। ਆਦਾ ਇਹਦੀ ਮਾਂ ਦਾ ਨਾਂ ਬਤੂਲ ਆਇਆ, ਲਫ਼ਜ਼ ਬਤੂਲ ਆਇਆ ਦਾ ਉਹ ਜ਼ਾਲਿਮਾ, ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਮਰਾਈ ਤੇ ਬਾਗੀ ਹੁਲਾਈ, ਮੈਨੂੰ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਦੱਸ ਇਹਦਾ ਜੁਰਮ ਕਿਹੜਾ ਹੈ। ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਵਾਲਿਆਂ ਕੁੱਤਾ ਹੱਸ ਕੇ ਆਦਾ ਹੁਸੈਨ ਨਮਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਪੜਦਾ। ਉਸ ਵੇਲੇ ਸਕੀਨਾ ਰੱਸੀ ਵਿੱਚ ਗਰਦਨ ਫਵਾਈਏ, ਉੱਚਾ ਵੈਣ ਕਰਕੇ ਆਦੀ ਹੈ ਕਿ ਦੱਸਾਂ ਹਾਇਆ ਸਜਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਰੇ ਪਿਓ ਦਾ ਸਾਰਾ ਔਰ ਜਦਾ ਸ਼ਿਮਾ ਰਾਈ ਖੰਜਾਰਾ। ਯਾ ਹੁਸੈਨ, ਯਾ ਹੁਸੈਨ, ਯਾ ਹੁਸੈਨ, ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਉਹਨੇ ਇਸ਼ਤਾ ਉਹਨੇ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ। ਉਸ ਵੇਲੇ ਫਿਜ਼ਾ ਸਰ ਚਾਏ, ਫਿਜ਼ਾ ਸਰ ਚਾਏ, ਗੁਰਬਤ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਦੀ ਫਿਜ਼ਾ ਸਰ ਚਾਏ, ਆਦੀ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਅਗਰ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦੇਵੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਦਰਬਾਰ 'ਚ ਫਰਦੀਆਂ, ਮੇਰੀ ਸੈਣਾ ਦੀ ਅੰਮਾ ਬੋਲ ਫਿਜ਼ਾ ਦੀ ਹਬਸ਼ੀਆਂ, ਤੁਹਾਡੀ ਗੈਰਤ ਕਿਨ ਗਈ। ਹਾਏ ਹਾਏ ਮਰ ਜਾਵਾਂ, ਹਾਏ ਮਰ ਜਾਵਾਂ, ਤੁਹਾਡੀ ਗੈਰਤ ਕਿਨ ਗਈ। 350 ਤਲਵਾਰਾਂ ਲੈ ਕੇ ਫਿਜ਼ਾ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਏ, ਕੌਣ ਹੈ ਸਾਡੀ ਗੈਰਤ ਨੂੰ ਸੱਡ ਮਾਰਨ ਵਾਲੀ? ਆਦੀ ਮੈਂ ਮੈਮੂਨਾ, ਮੈਂ ਅਸ਼ਕਬੂਸ ਦੀ ਧੀ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੀ, ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੀ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ। ਇੱਕ ਸਿਪਾਹੀ ਅੱਗਾਂ ਤੇ ਵੱਧ ਕਹਿੰਦਾ, ਤੂੰ ਮਹਿਮੂਨ ਹੈ, ਵੱਧ ਸਰ ਝਿੱਕਾ ਕਰ, ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਭਰੇ ਦਰਬਾਰ 'ਚ ਕਤਲ ਕਰਾਂ। ਫਿੱਸਾ ਦੀ ਹੈ ਮੇਰਾ ਜੁਰਮ, ਆਦਾ ਨਾ ਛੋੜਿਆ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਦਾ ਬੂਆ, ਨਾ ਦਰਬਾਰ 'ਚ ਰੁੱਲੀਆਂ, ਉੱਚਾ ਵੈਣ ਕਰਕੇ ਆਦੀ ਅੱਖਾਂ ਬੰਦ ਕਰ, ਮੇਰੀ ਕੰਡ ਪਿੱਛੇ ਸੈਨਾਬਾ। ਹਾਏ ਬੁਆਈ ਹੋਈਏ ਇਸ ਨੂੰ ਭਰ ਜਾਈਆ। ਮੋਮਿਨੀਨ ਤਸ਼ਰੀਫ ਰੱਖੇ।